اسلام علیکم. پروگرام اپنا اپنا گریبان میں متیو اللہ جان. معلوم ہوتا ہے کہ سندھ میں رینجرز کے اختیارات کا مسئلہ حل ہو گیا ہے, مگر ابھی تک یہ تاثر ہی ہے کیونکہ وفاقی حکومت نے کچھ دیر پہلے ہی جو نوٹیفکیشن جاری کیے ان سے تو یہ معلوم پڑتا ہے کہ رینجرز کو کراچی میں 90 دن تک خصوصی اختیارات ملے ہیں, اور قیام جو 1 سال کا تھا اس کی بھی وفاقی حکومت نے توثیق کر دی ہے. مگر جو ابہام ہے وہ ابھی بھی باقی ہے, وہ ہے اختیارات کی تشریح اور قانون کی تشریح کا. وفاقی حکومت نے بغیر کسی وضاحت کے رینجرز کو پہلے والے اختیارات ان میں توثیق کی ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ خصوصی اختیارات 90 دن کے لیے جو ہیں کراچی کے لیے توثیق کی گئی ہے, مگر سندھ میں رینجرز کے قیام کا جو نوٹیفکیشن ہے وہ یقینی طور پہ وہ 1 سال کے لیے انہوں نے کہا ہے. اور جو ہائی لائٹس ہیں وفاقی حکومت کے فیصلے کی وہ آپ کو ہم بتاتے چلیں کہ جو 2 نوٹیفکیشن وفاقی حکومت نے جاری کیے ہیں ان کے بعد رینجرز اختیارات کے 2 نوٹیفکیشن جو جاری ہوئے ان میں کراچی میں 90 روز کے لیے خصوصی اختیارات ملے ہیں, اور رینجرز سرکاری دفاتر پر چھاپے کی پیشگی اجازت نہیں لے گی. رینجرز سرکاری دفاتر پر چھاپے کی پیشگی اجازت نہیں لے گی اور اپنی کاروائیوں کے لیے سندھ حکومت اور پولیس کو بتانے کی پابند نہیں ہوگی, اور رینجرز اجازت لے کر پولیس سے رابطے کے بعد پیٹرولنگ نہیں کرے گی. یہ وہ ان شرائط کا حصہ تھا جو سندھ حکومت نے نئے چیف منسٹر مراد علی شاہ نے ایک خط جو وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار کو لکھا تھا, اس میں 15 کچھ شرائط تھی جن میں کچھ شرائط کو دہرایا گیا تھا کہ سرکاری دفاتر میں چھاپے سے پہلے اجازت, اور اس کے بعد پولیس کو مطلع کرنے کی پابندی, اور اس طرح پیٹرولنگ کے حوالے سے بھی پولیس کے ساتھ کوارڈینیشن اور رابطے کی جو شرائط تھی, یہ تمام شرائط مظاہر وفاقی حکومت نے مسترد کر دی ہیں. مگر جو سوال تھا کہ کیا رینجرز کو کراچی سے باہر اندرون سندھ میں بھی اختیارات ملیں گے یا نہیں, اس سوال کا واضح جواب نہیں دیا گیا, اور کچھ دیر پہلے ہی جو رد عمل آیا ہے فوری رد عمل سندھ حکومت کی طرف سے وہ بھی کوئی اتنا مثبت نہیں ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ وزیر داخلہ اور جو وفاقی حکومت کا اقدام ہے وہ بظاہر آئین سے ماورا ہے, اور اس وقت بھی سندھ حکومت جو ہے اس میں قانونی مشیروں کا اجلاس ہو رہا ہے اور وہ سر جوڑ کر بیٹھے ہیں. اب وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ وفاقی حکومت کی طرف سے جو نوٹیفکیشن جاری کیے گئے ہیں آیا ان نوٹیفکیشنز کے مطابق رینجرز کو کراچی سے باہر یعنی اندرون سندھ میں بھی کاروائی کا اختیار ہے یا نہیں ہے. تو ابھی رد عمل باقاعدہ طور پہ نہیں آیا سندھ حکومت کا, مگر لگتا یہ ہے کہ جو سندھ حکومت کی جو شرائط تھی جو خط میں درج تھی ان کو مسترد کرتے ہوئے وفاقی حکومت نے رینجرز کو فی الوقت جو ہے کراچی میں کم از کم 90 دن کے خصوصی اختیارات دے دی ہیں, ان میں توثیق کر دی ہے اور سندھ میں قیام کی اجازت دے دی ہے. تو یہ صورتحال ہے, اور لگتا یہ ہے کہ اس نوٹیفکیشن کے بعد وفاقی حکومت کی نوٹیفکیشن کے بعد معاملہ کچھ سلجھا نہیں ہے بلکہ مزید الجھا ہے, اور ابھی بھی شاید اختیارات کی تشریح جو ہے وہ واضح طور پہ وفاقی حکومت نے نہیں کی ہے. اسی حوالے سے آج ہم گفتگو کریں گے. مہمانوں کا تعارف کراتے چلیں, ہمیں جوائن کیا ہے اسلام آباد اسٹوڈیوز میں میاں محمد عتیق نے جو رکن ہیں سینٹ کے, سینیٹر ایم کیو ایم کے, اور ہمیں کراچی سے براہ راست جوائن کیا ہے خیر النساء مغل نے, اور سندھ اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی کی وہ رکن ہیں, اور ہمیں جوائن کرنا تھا قیصر احمد شیخ نے جو کہ رکن قومی اسمبلی ہیں مسلم لیگ نون کے, مگر ناگزیر وجوہات کی بنا پہ باوجود بار بار رابطوں کے اور باوجود تصدیق کے کنفرمیشن کے وہ ابھی تک پہنچے نہیں, اور ہم ان کے بھی منتظر ہیں قیصر احمد شیخ کے بھی. ہمیں پروگرام میں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کریں گے ایاز لطیف پلیجو جو کہ مرکزی صدر ہیں قومی عوامی تحریک کے, اور ہمیں ٹیلی فون لائن پہ سندھ سے جوائن کریں گے. گفتگو شروع کرنے سے پہلے کچھ مختصراً آج صبح کے جو رد عمل تھے وفاقی وزیر داخلہ کا اس فیصلے سے بہت پہلے کے, بہت گھنٹوں پہلے کے, جو ابھی کچھ دیر پہلے نوٹیفکیشن جاری ہوا ہے کہ وہ ان اختیارات کے حوالے سے جو بحث چڑھی ہے اس پہ وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار نے کیا کہا تھا. میڈیا کے ذریعے مجھے علم ہوا ہے کہ شاید وہ نوٹیفیکیشن پہ اتفاق ہو گیا ہے, میں امید کرتا ہوں, ابھی تک ہمیں تو نہیں پہنچا, میں جیسے اگلے دن بھی کہا کہ میں امید کرتا ہوں نئے چیف منسٹر سے کہ اس سلسلے میں پیش رفت ہوگی اور فوری ہوگی, کیونکہ ایک بہت عجیب سی صورتحال تھی
کہ سول آرم فورسز سندھ میں اور کراچی میں موجود تھے ود آؤٹ ڈیو لیگل کور. پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ کو مل کے اس آپریشن کو آگے لے کے جانا چاہیے, کیونکہ یہی کراچی کے عوام کی آواز ہے, پاکستان کے عوام کی آواز ہے. 147 آرٹیکل 148 149 پڑھیں. اوور اینڈ ابو دیٹ آپ سپریم کورٹ کے دو ڈائریکشنز پڑھیں, ایک بلوچستان کے سو موٹی, ایک کراچی آپریشن کے حوالے, کراچی کی صورتحال کے حوالے سے جو کیس سپریم کورٹ کے سامنے تھا, اس میں واضح طور پر وفاقی حکومت کو ڈائریکشنز ہیں. اگر کوئی اور صورت نہ بن سکی تو پھر ظاہر ہے کہ اور آپشنز پہ اور لیگل آپشنز پہ ظاہر ہے فوکس ہو سکتا ہے, مگر جو مین پرائیورٹی ہے وہ یہی ہے کہ صوبہ اور وفاق, صوبائی حکومت اور وفاق مل کے اس آپریشن کو آگے بڑھائیں, اور یہی اس وقت ہمارا فوکس ہے. آپ نے سنا وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کو. اور اس فیصلے سے پہلے جو اب سے کچھ دیر پہلے وفاقی حکومت نے کیا ہے, سندھ کے نئے چیف منسٹر مراد علی شاہ نے بھی کچھ وضاحت کی تھی, کیونکہ اخباروں میں تھا کہ کچھ سمری تھی جو کہ سندھ حکومت کی طرف سے چودھری نثار کو بھیجی گئی, جبکہ سمری نہیں ایک خط تھا. دیکھتے ہیں چیف منسٹر مراد علی شاہ اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں. سمری بھیجی نہیں کوئی, ہاں بھائی سمری بھیجی نہیں ہے, سمری جاتی نہیں ہے. آپ کو میں وہی بتا کہاں چل رہا ہے, میں وزیر اعلی سندھ ہوں, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوئی سمری ہم نے بھیجی نہیں ہے. خط بھیجتے ہیں سمری میں سن سن کے میرے تو خط میں کوئی جواب نہیں دیا انہوں نے, نہ زبانی. آج صبح تک 9:30 بجے تک اس کے بعد کچھ آیا تو میں ادھر آ گیا, نہ زبانی نہ رائٹنگ میں کوئی جواب دیا ہے, اور کام ویسے چل رہے جیسے چلتے. یہ تھے چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ. خیر النساء مغل, میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اب تو وہ سمری کا مسئلہ بھی پیچھے رہ گیا, اور سندھ میں رینجرز کے اختیارات کے حوالے سے ایک نیا سوال بھی پیدا ہو رہا ہے, کیونکہ جو ابھی کچھ دیر پہلے جو فیصلہ آیا ہے وفاقی حکومت کا اور چودھری نثار علی خان کی طرف سے, وہ یہ ہے کہ رینجرز کو 90 دن تک کراچی کے لیے خصوصی اختیارات دیے گئے ہیں, اور سندھ میں 1 سال کی جو ہے انہیں توسیع دے دی گئی ہے. لگتا یہ ہے کہ شاید پورے سندھ میں اختیار ملا ہے. آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے, اور آپ کی پارٹی اس پہ اب کیا آپ کی پارٹی کا رسپانس ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ آپ کو واضح ہونا چاہیے کہ سندھ حکومت اور رینجرز ایک ہی پیج پر ہیں, کوئی اختلاف نہیں ہے. اب یہ بڑی عجیب بات ہے کہ 90 دن کی جو ایکسٹینشن ملی ہے یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے. تھوڑا سا میں بیک گراؤنڈ بتاتی چلوں جو بارہا زیر بحث بھی آیا ہے, لیکن وہ بہت ضروری ہے, کیونکہ یہاں پر چودھری نثار صاحب کو جو ہم لوگ سمجھا کر تھک گئے, لیکن وہ جو ان کے اپنے پارٹی سے اپنے وزیر اعظم سے کانفلکٹس ہیں, انٹرنل معاملات ہیں, تو وہ ان کا جو ہے ملبہ جو ہے ہم لوگوں پر گرا رہے ہیں. اب یہ واضح لکھا ہوا ہے آرٹیکل 147 کے مطابق کہ کوئی بھی صوبہ اپنی اسسٹنٹ کے لیے کسی بھی ضرورت کے تحت فیڈرل کے ادارے کو بلا سکتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ہی یہ شک بھی ہے کہ کنڈیشنل یا انکنڈیشنل یہ صوبے کا پرولیج ہے. جب واضح طور پر یہ لکھا ہوا ہے تو چودھری نثار کون ہوتے ہیں ڈیسائیڈ کرنے والے کہ سندھ صوبے کو یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ اس کے بعد پھر میں کانسٹیٹیوشن کا حوالہ ضرور دوں گی, کیونکہ ہم لوگ جو ہے آئین کے مطابق بات کرتے ہیں, آئین کے مطابق کام کرتے ہیں. یہ چودھری نثار کے لیے سبق ہونا چاہیے کہ وہ آئین سے تصادم نہ کریں. اب کانسٹیٹیوشن میں یہ لکھا ہے واضح طور پر کہ تمام ادارے, چاہے وہ پروونشل ہوں یا وفاقی ادارے ہوں, وہ اپنی حدوں میں رہ کر کام کریں. اب یہ دو چیزیں بالکل واضح ہیں. اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ رینجرز ویسے تو 89 سے یہاں پر موجود ہے, لیکن جو غیر معمولی حالات تھے کراچی کے وہ دیکھتے ہوئے سندھ صوبے نے 2013 میں ستمبر میں جو اسپیشل پولیسنگ کے اختیارات جو دیے رینجرز کو, اس کے تحت جو ہے وہ کاروائیاں کر سکتے تھے, لیکن یہ بھی طے تھا کہ کراچی ڈویژن کے لیے, وہ اس لیے کہ سندھ کے باقی ایریاز میں اس طرح کی کوئی صورتحال نہیں تھی جس طرح کراچی کے حالات تھے. یہ تو آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے, اغوا برائے تاوان, بھتہ خوری, ٹارگٹ کلنگ اور دہشت گردی, یہ کراچی کے معاملات تھے جن میں پولیس کو اسسٹ کرنا تھا رینجرز نے. اب یہ صوبے کا استحقاق بنتا ہے کہ جب بھی یہ معاملہ ایکسٹینشن کا آتا ہے تو اس میں تو کوئی شک نہیں, اس میں چودھری نثار کو بھی بات کرنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ سندھ صوبے کو
पता है, बल्कि हमें इसकी अहमियत का पता है कि हमें जब तक सूबे में अमन नहीं होगा, खासतौर पर कराची के लिए, तो हम लोग रेंजर्स को तो एक्सटेंशन देते रहेंगे। अब यहाँ पर मामला चौधरी निसार साहब ने इस तरह उलझाया है कि कोई इशू ना होते हुए भी उन्होंने इसको इशू बनाया। अब चौधरी निसार को समझ लेना चाहिए कि अगर किस्मत में नहीं लिखा होता तो किस्मत से लड़ते नहीं है। अगर उनकी किस्मत में वज़ीर आज़म बनना नहीं लिखा या उनके हाथ में वज़ीर आज़म बनने की लकीर नहीं, तो उसका मलबा जो है हम पर तो ना उतारे। अब ये कल से जब ये शोर मचाया हुआ था, दूसरी बात सुन लें, मेरी बात कंप्लीट होने दें कि रेंजर्स से मुतालिक जो है इन्होंने एक जिद डाल दी हुई है कि रेंजर्स को तमाम सूबे में काम करना चाहिए। ये उनका हुक्म नहीं चलेगा यहाँ पर कि वो तय करें कि क्या होना चाहिए। हमें अपना सूबा देखना है। आपके पास जो है जो आरामबाग का वाक्या हो जाता है, छोटू गैंग तबाही मचा देता है, वहाँ पर जिंदा लोगों को जला दिया जाता है, आप मजहबी इंतहा पसंदी उरूज पर है, आप तो रेंजर्स को अलाउ ही नहीं करते कि आपके सूबे में आए, तो आप अच्छा, जो है सवाल इस तरह के अहकाम नहीं दे सकते सूबे को। सवाल भी ले लेना, मुझे ये बताएं कि आप अगर पूरे सिंध में रेंजर्स को कार्रवाई का अख्तियार चौधरी निसार अली खान साहब ने दे दिया है तो आपकी हुकूमत क्या करेगी? देखिए, ये एक तो बिल्कुल कुछ देर की अपडेट्स हैं जो मुझे रास्ते में ही पता लगी हैं कि इस तरह का कोई नोटिफिकेशन चौधरी निसार ने जो है वो इशू किया है। अब बात यही है कि इस वक्त उनके वज़ीर आज़म को, हम मुल्क के वज़ीर आज़म को ये सोचना चाहिए कि वो सिस्टम को तबाह करने पे तुले हुए हैं और सूबों से तसादुम कोई अच्छी रवायत नहीं है, क्योंकि ये यूनिट्स होते हैं, अगर मुल्क के यूनिट्स को कमज़ोर किया जाएगा, उनसे तसादुम किया जाएगा, तो फेडरल भी कोई जो है वो इस्तेकाम उसका नहीं होगा। बहरहाल हमारी स्ट्रेटेजी यही होगी, हम लोगों का प्रिविलेज है, हमारे सूबे का प्रिविलेज है, और ये कॉन्स्टिट्यूशन हमें इजाज़त देता है कि अगर उसको कोई ओवर रूल करता है तो हम अपनी स्ट्रेटेजी तय कर सकते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। ठीक ठीक, मैं हमारे टेलीफोन लाइन पे हमें कुछ देर में बैरिस्टर जफरुल्ला खान भी ज्वाइन करेंगे, जो कि उन्होंने हमें ज्वाइन किया एक छोटी सी ब्रेक के बाद, और फिर मियां अतीक भी हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान के मुशीर बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर जफरुल्ला खान ने, बैरिस्टर साहब बहुत शुक्रिया अपना अपना गरीबान को वक्त देने का। पहले तो ये वजाहत कर दें कि क्या जो वफाकी हुकूमत या चौधरी निसार साहब ने नोटिफिकेशन जारी किया है उसकी रूह से पूरे सिंध में रेंजर्स को कार्रवाई का अख्तियार मिल गया है या नहीं? देखिए, हमारी जो ताबीर है कानून की वो यही है कि ये ऐसा मुमकिन है, विफाक की रिस्पांसिबिलिटी है कि अगर इंटरनल डिस्टर्बेंस है, कोई थ्रेट ऑफ पीस है, कोई डकैती है, कोई चोरी है, जैसा आप देख रहे हैं, और जिसकी जरूरत सिंध हुकूमत भी महसूस करती है, तो वो उसके मुताबिक इन्होंने किया है। और उसकी वजह ये है कि कुछ शरायत और क्यूट जो है वो ऐसी लगाई गई थी, जो SOP आया है, जिसमें मालूम ये होता है कि वो एक सेकंड रेट एम्प्लॉय की हैसियत से वो वहाँ काम करेंगे एट द मर्सी ऑफ द पुलिस। तो वो शायद इस तरह कुछ इशू है, और मेरा अपना ख्याल ये है कि ये इसकी ताबीर के ऊपर सिंध और विफाक की जल्दी जो है कंसेंसस हो जाएगा। पहले भी आपको मालूम है कि थोड़ा बहुत मसला पैदा हुआ था 3 महीने पहले, और ऐसे हाइप क्रिएट हुई थी, और फिर बड़े प्यार मोहब्बत से मामला हल हो गया था। तो मेरे ख्याल में इख्तलाफ को अपनी करना चाहिए, और ये बिल्कुल कानून और जाब्ते विफाक और सूबे की दोनों की जो क्रिएटिव कोऑपरेशन है, ये इस मामले में जरूरी है, और इससे मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह। बरसे साहब, आप कंसेंसस का इंतजार कर रही है विफाकी हुकूमत, या विफाकी वजीर दाखिला ने फैसला कर दिया है? नहीं देखिए, वो मैं तो शाम तक तो मुझे नहीं पता चला, अभी टेलीविजन में दोनों तरह की बातें चल रही हैं, मुशावरत बहरहाल हमसे भी हुई है, मुशावरत हो रही है, लेकिन मैं इतनी बात कह सकता हूँ यकीन के साथ कि विफाकी हुकूमत और निसार अली खान साहब जो हमारे वजीर दाखिला हैं, कानून से, जाबते से, आइन से बाहर हम नहीं जाएंगे। लेकिन जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसके बारे में आप कुछ बताना चाहेंगे? पता नहीं हुआ है या देखें, दोनों बातें आ रही हैं, बाल चैनल कह रहे हैं कि हुआ है, बाल कहते हैं कि नहीं हुआ। अच्छा, अभी ये वजाहत नहीं है? नहीं, अभी नहीं, इसकी सुधार को वाजे होने दें। लेकिन एक बात बहुत तय है कि जो कुछ मशवरे हो रहे हैं उसका मुझे मालूम है, लेकिन उतनी बात जरूर है कि हमारा मौकफ रहा है कि सिंध में कैम अली शाह साहब पहले से, अभी फजल अली शाह साहब है, वो कैप्टन है, हमारा मौकफ है कि हमारा इलेक्टेड गवर्नमेंट है,
हमारा मौकफ है कि उनको हमने एड करनी है और हमारा कोई मंसूबा ऐसा नहीं है कि उससे हट के विफाक किसी भी तरीके से किसी भी शक्ल में कोई जो है बरह रास्त इकदाम वो बिल्कुल ऐसा नहीं है। लिहाजा मुझे 100% यकीन है, इसलिए मैंने मिसाल दी कि पहले भी ऐसे हुआ था कि कोई कोरेस्पॉन्डेंस हुई, कोई बातचीत हुई, थोड़े बयान बड़ा जरूरी है इंशाल्लाह। थोड़ा ये तस्दीक कर दें या तर्दीद कर दें, नोटिफिकेशन हुए हैं या नहीं? आपको बताया ना, इस तस्दीक को वो आपको इंटीरियर करेगा ना, मैं तो उसकी कर नहीं सकता क्योंकि मैं तो शाम से दसूर साहब भी आपने कहा तो मैं आपके सामने आ। ठीक ठीक ठीक। अच्छा ये बता दें कि क्या मुमकिन है कि रेंजर्स को पूरे सिंध में अख्तियारात के लिए इस अब की बार वाज तौर पे कोई विफाकी हिदायतनामा जाए? देखिए ये मैं आपको ईमानदारी से बात बताऊं कि ये ऐसा काम है रेंजर्स का जिसके बारे में न सिंध हुकूमत अकेले फैसला कर सकती है और ना विफाकी हुकूमत अकेला फैसला कर सकती है। ये पैरामिलिट्री फोर्स है विफाक की और ये काम करती है सूबे में, लिहाजा दोनों के आपस में बाहमी तौर पर ऑफर एक्सेप्टेंस करना जरूरी है, मुतालबा करना, उनको दूसरे को कबूल करना जरूरी है, तो ये एक नहीं कर सकता। मगर बैरिस्टर साहब मेरे सामने आइन का आर्टिकल 147 है जिसमें वाज़े तौर पे लिखा गया है कि विफाकी हुकूमत की जो मशावरत या इत्तफाक होगा वो सिर्फ और सिर्फ रेंजर्स की तैनाती पे होगा, उनके अख्तियारात के ऊपर कंडीशनली या अनकंडीशनली ये अख्तियार वफाकी हुकूमत का तो नहीं है कि कौन सी शरायत लगाई जाएगी। ये शरायत का अख्तियार तो इस शिक के मुताबिक सूबाई हुकूमत का है। मैं आपसे यही कह रहा हूँ ना, देखिए उसकी वजह है लॉ एंड ऑर्डर बुनियादी तौर पर कौन सा सब्जेक्ट है, मैं तो यही कह रहा हूँ। ठीक है, तो आप मानते हैं कि शरायत लगाना सूबाई हुकूमत का हक है? नहीं, मैं आइन के अंदर जुबान लिखी हुई है कंडीशनल अनकंडीशनल, लेकिन अगला मसला अगला है। हाँ। मसला है कि क्या उन कंडीशंस को विफाक मानता है या नहीं मानता। नहीं, लेकिन विफाक की कंसेंट कंडीशंस के लिए तो नहीं है, विफाक की कंसेंट सिर्फ तैनाती की हद तक है इस शिक के मुताबिक। नहीं नहीं, वो बात ये है कि वो उनकी जो रिक्वेस्ट होगी कंडीशनल या अनकंडीशनल उसके ऊपर विफाक ने इत्तफाक करना या उसका इनकार करना, वो शरायत के समेत होता है, कानून की ताबीर ऐसे की जाती है। देखे ना, इसमें तो बड़ा क्लियर लिखा है कि the government of province may with the consent of federal government entrust either conditionally or unconditionally to the federal government or to its officers functions in relation to any matter to which the executive authority of the province extends. So इसमें तो मेरे ख्याल में conditions के ऊपर तो ताबीर के मुसल्लमा असूल है ना। ठीक, उसके मुताबिक सिंध हुकूमत को यह हक हासिल है क्योंकि असल लॉ एंड ऑर्डर उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम सपोर्ट कर। बहरहाल सूबाई हुकूमत को और हम माने ना माने ये हमारा इख्तियार है। ठीक, अगर हम उसकी शरायत नहीं मानेंगे तो हम नहीं देंगे, अगर हम मान लेंगे एग्रीमेंट तो हम दे देंगे। इसका फैसला कब तक है पाकिस्तान में, कब तक फैसला हो जाएगा इसका, आज कल परसों? यार देखें, एक आध दिन हुआ है उनकी फॉर्मल रिक्वेस्ट पहुंचे हुए। ठीक है, ये पक्की बात है, ये कोई हफ्तों का मसला नहीं है, मतलब चंद दिन का लगना, प्रोसेस होना, मशवरा होना, ये रूटीन की बात है, इसको इतना चले। अभी तक कोई फैसला नहीं, आप कह रहे हैं अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ, आप कह रहे हैं अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ, अभी एक आध दिन पहले खत आया भाई उनका ही। ठीक ठीक, बहुत शुक्रिया बैरिस्टर जफरुल्लाह खान, आपने हमें वक्त दिया। जी मियां साहब, ये अब इसमें दो चीज़ें आ गई, मुशीर हैं वज़ीर आज़म के कानून और इंसाफ के लिए और उनका ये कहना है कि अभी तक कोई हतमी फैसला नहीं हुआ, और लगता है ये कि खबरें भी जो नोटिफिकेशन की आई हैं ज़राए से जारी की गई, मगर कुछ टीवी चैनल्स पे बाकायदा नोटिफिकेशंस को भी दिखाया गया है, मैंने भी, और वो नोटिफिकेशंस उस हद तक हैं शायद कि जो कराची में 90 रोज़ के खसूसी अख्तियारात का नोटिफिकेशन है, तो ये क्या कोई वाज़े तौर पर वफाकी हुकूमत वो सिर्फ और सिर्फ कराची की हद तक नहीं है, वो सिंध के हद तक है, जो तैनाती तो सिंध की है ना, सूबे ने मांगी है ना। देखिए मैं यहाँ एक चीज कहूंगा कि एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में ये डिसाइड हुआ था, तमाम जमातों ने कहा कि जरूरत है रेंजर्स को खसूसी इख्तियारात दिए जाएं, जैसा कि अभी कहा गया 1989 से रेंजर वहाँ मौजूद है, तो अलहदा बात है। आज कौन सी ये ज़रूरत महसूस हुई कि इनको सिंध के अंदर जाने की इजाज़त ना दी जाए? उसके जवाब में जो सिंध गवर्नमेंट कह रही है, ठीक है उनका हक है, वो कह सकते हैं, ये एमपीए साहिबा जो हैं
बिल्कुल इनका भी अपना वर्जन है। एक तो माजरत के साथ मैं पहले ही वजाहत कर दूं, मैं इनकी किसी बात को डिनाई नहीं करूंगा। इनका अपना इख्तियार है, इनका अपना हक है, इन्होंने जो कहा सही है या गलत है मैं उस पर भी कोई कमेंट नहीं दूंगा, वो जो लोग देख रहे हैं उनका काम है। इसी तरह मैं एक्सपेक्ट करूंगा, क्योंकि मुझे लग रहा है ऐसा ना हो कि ये मेरी किसी बात को पकड़ कर फ्लेयर अप हो जाए, विच इज नॉट फेयर। लेट मी क्लियर, मेरा हक है, मैं यहां बैठा हूं, मैं पाबंद हूं, मैं अपनी बात कर रहा हूं। जी, उस पर आते हुए क्या जरूरत महसूस हुई आज सिंध हुकूमत को ये रोकने की? और वेयर एज इन्होंने अभी जैसे कहा, मैं कोई चौधरी निसार का यहां रिप्रेजेंटेटिव नहीं बैठा हूं, लेकिन इस तरीके से ये कहना कि वो आईन के तसादुम में कुछ कर रहे हैं, भाई मेरे मुझे तो लगा इनकी बातों से कि शायद ये कह रहे हैं कि वो है कौन। भाई वो भी तो एक हुकूमत वक्त के जिम्मेदार हैं, और वो जिम्मेदारी महसूस करते हुए इख्तियारात को देखते हुए आईन की इंटरप्रिटेशन मैं अपने तरीके से करूंगा, आप अपने तरीके से करेंगे, यही हमेशा होता रहा है। और हमारा आईन जो है वो मोम की नाक है, जिधर मर्जी घुमा ले इसी तरह ही घूमती आई है। बात क्या है, आप कह रहे हैं वजीर दाखला एक जिम्मेदार शख्स, दूसरी बात एग्जैक्टली और पावरफुल हैं, आज उनके पास इख्तियार है, वो वजीर आजम बने या ना बने ये किसको मालूम है, मुझे नहीं पता इस बात का, लेकिन जो इख्तियार उनके पास है उसके मुताबिक वो एक काम कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट बैठी हुई है, देख लेंगे क्या चीज सही है क्या चीज गलत है। आगे चलते हैं कि क्या आप सिर्फ और सिर्फ नोटिफिकेशन को कैसे देखते हैं, पहले ये बताएं। मैं इस पर नोटिफिकेशन जो अभी फेडरल गवर्नमेंट ने जारी किया, क्यों जरूरत महसूस हुई इस नोटिफिकेशन की? इससे पहले मई के महीने में भी ऐसा ही हुआ कि जब भी ये इख्तियारात को तौसी का मामला आता है तो कहीं ना कहीं से सिंध गवर्नमेंट को प्रॉब्लम हो जाती है, जो कि हकायक की बात है। चाहे वो मई के महीने में देखें, अगस्त 2015 में देखें, फिर चीफ मिनिस्टर साहब को बुलाया गया, चीफ मिनिस्टर को अब कुछ दिखाया गया, कुछ पढ़ाया गया, कुछ समझाया गया, कुछ बताया गया, उसके बाद उन्होंने जाके मान लिया। आज ये जो नए चीफ मिनिस्टर साहब आए हैं इनसे बहुत उम्मीदें हैं, तमाम कराची वालों को भी उम्मीदें हैं कि ये कराची को कराची साफ देंगे, पानी देंगे, लॉ एंड ऑर्डर का मसला खत्म करेंगे, जितने मामलात हैं उनको ठीक करेंगे, और जो एक बहुत अरसे से मामला चल रहा है उसको भी ये अफहाम तफहीम से दुरुस्त करेंगे। लेकिन मुझे बड़े पैनिक नजर आए जो मैं बताना चाह रहा हूं। अभी जी एग्जैक्टली मैंने ये लिखा है कि सर मुंडाते ही ओले पड़े। और अब जो चीज नजर आ रही है, एक और बात यहां पर आई कि जी रेंजर्स और सिंध गवर्नमेंट एक पेज पर है। मैं जरा ढूंढ लूं वो पेज कहां पर है कि जिस पर वो एक उनके पर पास है रेंजर। हाँ बस वो तो फिर वो जानते होंगे। वजह क्या जो मुझे याद पड़ रहा है, जनरल बिलाल ने तो दो दिन पहले कह दिया था ये 19 को खत्म हुआ है, 19 जुलाई को उन्होंने कहा जनाब हम हैं नेशनल एक्शन प्लान के तहत, और जहां जहां क्रिमिनल्स नजर आएंगे वहां वहां हम गिरफ्तारी डालेंगे। असल में जो मसला है वो मसला क्या है? मसला है असद खरल का, अभी पिछले दिनों में जो मामला आया, मसला है लाड़काना का, उसी में चल रहे हैं। उससे रिलेटेड एक सेकंड, नेशनल एक्शन प्लान जो है वो आईन से कोई मावरा चीज नहीं होती। मैं जवाब देना चाहूंगी। दूसरी बात ये, आईन जो भी प्लान होता है गवर्नमेंट का वो आईन की प्रोविजन से हटके नहीं हो सकता, तो आप उसको आप सुपरियोरिटी नहीं दे सकते। आप अपनी बात पूरी कर लें, भी आपका आईन के दायरे कार में ही है, उसी का हिस्सा है, अमल भी आईन के मुताबिक होगा। बताइए क्या ये जो कराची ऑपरेशन, पहली बात ये है इसको नाम ही गलत दिया गया। किसने कहा कि कराची ऑपरेशन? What does it mean? इसका मतलब यह है कि कराची ऑपरेशन सिर्फ और सिर्फ MQM को खत्म करने के लिए, कराची ऑपरेशन सिर्फ और सिर्फ जो हमारे कारकुनान हैं उनको पकड़ने के लिए, 126 लोगों को पकड़ कर लेकर जाते हैं, कितनों को फांसी देते हैं, कितने क्रिमिनल हैं, 90 रोज के बाद सब मार खा के सब कुछ आकर एक क्लीन चिट लेकर लोग आ जाते हैं। तो इसका इस तरफ से बाहर आए, इसको हमें ये कहना पड़ेगा कि ये क्रिमिनल्स के खिलाफ है, चाहे क्रिमिनल पंजाब में हो या क्रिमिनल इंटीरियर सिंध में हो, और वो डीजी रेंजर कह चुके हैं और उन्होंने उस बात को साबित भी किया। लेकिन क्या अभी इस वक्त में जो एक पावर शो दिखाए जा रहा है, मसल्स दिखाए जा रहे हैं, जो कि हक है सिंध गवर्नमेंट का, देखना यह है कि कामयाब कौन होता है, और कामयाब वही होगा जिनके पास पावर। जी आप किसका साथ देंगे? हम तो जो पावर
क्रिमिनलिटी को खत्म कर रहे हैं उनके साथ होंगे ना, जो भी है। अगर सिंध गवर्नमेंट क्रिमिनल्स को खत्म करेगी हम उनके साथ है, अगर फेडरल गवर्नमेंट खत्म करेगी हम उनके साथ है, और एक जो तीसरे सबसे पावरफुल है जब वो कोई चीज खत्म करने आते हैं तो डेफिनेटली फिर उनके साथ भी होना पड़ता है, चाहे वो सबसे ज्यादा हमें ही मारे, सबसे ज्यादा जुल्म सितम इस पूरे ऑपरेशन में मेरे कारकुनान के साथ सबसे ज्यादा जुल्म सितम हुआ। मजबूरी का नाम शुक्रिया। आप ऐसा भी कह सकते हैं जी। खैर उन साहब, बात यह है कि अब तो जो भी आपने सुन लिया, बैरिस्टर जफरुल्लाह साहब ने कहा कि शायद अभी भी बातचीत हो रही है, और मगर जो इजलास हो रहा है सिंध गवर्नमेंट का, वो किस किस्म की खबरें आपके पास आ रही हैं कि असल में कौन से अख्तियारात किसको दिए गए हैं? आपकी मालूमात थोड़ा बताना चाहेंगी, क्या हैं अपडेट्स? देखिए मती साहब, आप मुझे टाइम दीजिएगा और ज़रा सुकून से सुनिएगा, क्योंकि बहुत सारी बातें हो चुकी हैं और मैं जवाब देना चाहूँगी। मुझे पहले मेरे सवाल के जवाब से शुरू कर दें, मेरे सवाल के जवाब से, फिर उसके बाद आप बाकी बातों का जवाब देना कि क्या अपडेट से असल में अख्तियार हुआ क्या, किसको मिला है? एक तो ये चीज़ है कि ये जो अपडेट्स आई हैं इनका भी कन्फर्म नहीं है कि हमने नोटिफिकेशन देखा नहीं अभी तक, तो ऐसा भी नहीं, क्योंकि कल तक जो चौधरी निसार की टीम ने बड़ा शोर डाला हुआ था हर जगह और टीवी चैनल्स पर कि हमने तो मुस्तरद कर दिए, और वो जो लेटर आया था और उसमें बड़ी 14-15 शिके डाल दी हैं और हम ये नहीं मानते, इस तरह तो रात तक इन्होंने इस चीज़ को शोर डाला हुआ था, लेकिन अभी तक जो है नोटिफाई हुआ है तो वो हमें जो चीज़ पता लगी है वो यही है कि वही 90 दिन की एक्सटेंशन थी जो हमने डिमांड की थी, बल्कि हमने सिंध हुकूमत ने इसको लेटर खुद भेजा था। दूसरी बात है, अगर इसी तरह करना था तो रात तक ये शोर क्यों डाला था? लेकिन अगर इस तरह की कोई बात है, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि अभी तक हमने नोटिफिकेशन देखा नहीं है, मुख्तलिफ़ ज़राए से पता लगाए कि है भी कन्फर्म या नहीं, तो उनको कोई हक नहीं है कि वो उस चीज़ को ओवररूल करें। और इस बाकी आगे मैं जो कहना चाहती हूँ उनमें हो सकता है कि हमारे अतीक साहब के लिए भी बड़े सीनियर हमारे पर्सन है वो, लेकिन कुछ चीज़ें बड़ी अजीब बात कर गए तो उनका भी जवाब उसमें आ सकता है। 3-4 बातें इस तरह की हुई कि चौधरी निसार जो है वो वज़ीर दाखिला है, वो आइन को किसी तरह भी वो ले सकते हैं या उससे खेल सकते हैं, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि उसके लिए कानून के लिए एक, मेरी बात सुन ले ज़रा, कानून में अगर कोई चीज़ अमेंड करना हो तो उसके लिए कानूनी रास्ता है कि आप पार्लियामेंट में लाएं, और आपको अगर नहीं अच्छा लगता कि आर्टिकल 147 में जो शिक है कि सूबे जो है किसी भी इदारे को, फेडरल इदारे को कंडीशनल या अनकंडीशनल बुलवाएंगे, उसको आप निकलवा दें। अगर आप ऐसा कर सकते हैं तो आप कर लें, लेकिन कानून के तरीके पर चलें। तो मैं हक बजानिब हूँ कि मैं कहूँ कि चौधरी निसार अगर उसको ओवर रूल करता है तो वो आइन से खेल रहा है। दूसरी बात यह है कि इन्होंने बात की कि लड़का ना या किसी पर्टिकुलर प्लेस का जो बात की, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद वापस आपसे ही गुफ्तगू का आगाज करेंगे। वेलकम बैक अपना अपना गरेबान में। बात हो रही है उस नोटिफिकेशन की जो कुछ देर पहले ही वफाकी हुकूमत की तरफ से इत्तलात के मुताबिक जारी किया गया, जिसमें रेंजर्स के कराची में अख्तियारात 90 दिन तक उनमें तोसी की गई और सिंध में क़याम की तोसी भी की गई, और उसके अलावा कुछ दूसरी खबरें भी हैं। मगर कुछ देर पहले हमें टेलीफोन लाइन पे कानून और इंसाफ के लिए वज़ीर आज़म के मशीर बैरिस्टर जफरुल्लाह खान ने बताया कि अभी तक शायद कोई हतमी फैसला नहीं हुआ और अभी भी मशावरत जारी है, बावजूद इसके कि टेलीविज़न चैनल पर एक नोटिफिकेशन भी दिखाया गया है, मगर अभी भी जो है कंसेंसस की इम्कान है। ये बात की बैरिस्टर जफरुल्लाह खान जो कि प्राइम मिनिस्टर के एडवाइज़र हैं, हमें कराची से ज्वाइन कर रही हैं खैरुन्नसा मुगल जो कि रुकन हैं सिंध असम्बली की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से। जी खैरुन्नसा, आप जो बात कर रही थी चौधरी निसार के इस नोटिफिकेशन के हवाले से। जी जी, मैं ये कहना चाह रही थी इशू है नहीं, मैंने इसलिए कहा कि हमारे जो सीनियर पर्सन हैं, बहुत कदर करती हूँ मैं उनकी, क्योंकि वो बहुत अच्छा बोल सकते हैं, शायद मैं इतना अच्छा ना बोल सकूँ, हमारे मियाँ आतिक साहब, तो उन्होंने कहा कि कौन से पेज पर वो एक नज़र आ रहे हैं। मैं उनको बताती हूँ कि हम एक पेज पर इसलिए हैं कि हर साल एक्सटेंशन सिंध हुकूमत ही देती है, इस वक्त भी सिंध हुकूमत ने ही एक्सटेंशन दी है रेंजर्स को, उसमें कोई शक नहीं था, हम मुतारफ़ हैं उनकी कारकर्दगी के,
सवाल ये उठता था कि क्या सिंध हुकूमत को इतना इस्तेकाक नहीं बनता कि वो ये तय करे कि अगर वो कोई ओवररूल चीज़ें हो रही हैं या कोई इदारा मैंडेट जो उसका नहीं है उन चीज़ों पर कार्रवाइयाँ करे तो वो ये इख्तियार उसके पास है कि उनको लिमिट्स बताए। जैसा कि एक लड़काना के मिसाल दिया गया, हमने ये इतराज़ नहीं किया था, ये सुकून से सुनिएगा, हमने ये इतराज़ नहीं किया कि क्रिमिनल के पीछे ना जाएँ, हम तो ये कह रहे थे कि अगर आपका इख्तियार था कराची डिवीज़न तक, क्योंकि वो गैर मामूली हालात थे वहाँ पर, तो अगर आपको कहीं जाना था किसी भी एक्स वाई जेड कोई भी डिस्ट्रिक्ट, तो आपको कोई करेस्पॉन्डेंस करनी थी वहाँ के इदारे से, आपने कोई रिटर्न करेस्पॉन्डेंस नहीं की। इस तरह तो किसी इदारे का इस्तेकाक मजरू होता है। हमारी पुलिसिंग भी काम कर रही है, उन्होंने शहादतें उनको मिली हैं। साहब जो कहते हैं ना गए थे दूसरी बात, एक बात और तमाम शरायत भी खत्म कर दी है वफाकी हुकूमत ने। खैरुसा मैं वापस आपके पास आता हूँ, मैं आता हूँ आपके पास। हमें एक मिनट, एक चीज और, एक नुकता मैं और उठाना चाहती हूँ, वो मैं सवाल छोड़ती हूँ आपके लिए कि आप देखें कि कोई भी चाहे वो सिंध सूबे से ताल्लुक़ रखा हो, लेकिन उनका सारा जो है वो मलबा गिरता है सिंध हुकूमत पे। किसी ने ये पूछा कि आपने चौधरी निसार साहब से पूछ लें कि फेडरल ने एक इख्तियार दिया था उनको पीपीओ के तहत रेंजर्स को 11EEE तो वो 14 जून को एक्सपायर्ड हो गया, 14 जून को एक्सपायर हुआ है। किसी ने आज तक कोई सवाल नहीं उठाया, ना मीडिया से सवाल उठाया कि चौधरी निसार ने अपना काम क्यों नहीं किया। चौधरी निसार ने अपना एक बड़ा आम सवाल है मेरे ख्याल में। वो जो उनका तिल मिलाना है, ठीक है, वो इनका तिल मिलाना है, जो बिल बिलाना है, वो किसी और के लिए है। ये मलबा जो है वो लाइन पे ज्वाइन किया है हमें अयाज लतीफ अली जो है, जो कि मरकजी सदर हैं कौमी अवामी तहरीक के, अयाज लतीफ अली जो ने हमें फोन पे ज्वाइन किया। अली जो साहब, आपने सुन लिया होगा वफाकी हुकूमत की तरफ से भी कुछ ऐसी खबरें मिल रही हैं कि नोटिफिकेशन जारी हो गया है। बुनियादी तौर पे आप कैसे देखते हैं, अगर तो रेंजर्स को अंदरून सिंध में भी कार्रवाई का अख्तियार मिलता है तो आप समझते हैं ये वक्त की ज़रूरत है या इसके लिए किसी नए कानून की ज़रूरत पड़ेगी? देखिए, मैं तो शुरू से जनाब इस राय का रहा हूँ कि हम जब कहते हैं कि मेरे मोहल्ले के स्कूल में तालीम होनी चाहिए, दूसरों में हो या ना हो, मेरे मोहल्ले में रोड साफ होने चाहिए, मेरे मोहल्ले से बारिश का पानी निकलना चाहिए, तो फिर जब दहशतगर्द और क्रिमिनल की बात आती है तब मैं ये क्यों कहता हूँ कि मेरे मोहल्ले वाले क्रिमिनल और दहशतगर्द को मत पकड़ें, पहले जाके शेखुपुरा और जेब और मर्दान में पकड़ के आए, फिर मेरे मोहल्ले वाला पकड़ना। मुझे तो खुश होना चाहिए कि भले दूसरी जगह ना भी पकड़ा जाए तो पहले तो मेरे गाँव जुमशाही में, पहले तो कंदकोट में, लाड़काना में, दादू में पकड़ा जाए, तो मुझे तो खुशी मिलनी चाहिए। एक बात, दूसरी बात कि रेंजर्स जनाब सिंध में 1992 से हैं, तकरीबन 24 साल हो चुके हैं। रेंजर्स के खिलाफ एतराज पीपुल्स पार्टी ने 2008 की हुकूमत से 13 तक तो नहीं किया। रेंजर्स के खिलाफ उससे पहले अपोजिशन में रहते हुए भी पीपुल्स पार्टी ने तो कभी एतराज नहीं किया। तो ये 2014 के बाद अचानक क्या हो गया कि डॉक्टर आसम की गिरफ्तारी के बाद, निसार मोराई की गिरफ्तारी के बाद, असद खरल की गिरफ्तारी के बाद अचानक सूबाई खुद मुख्तियारी की पीपुल्स पार्टी चैंपियन बन गई और अचानक सिंध के न उसको लोड शेडिंग से वास्ता है, न सिंध के फेडरल जॉब्स में हिस्से से वास्ता है, न पानी से वास्ता है, न गैस और पेट्रोल की रॉयल्टी से वास्ता है। सूबाई खुद मुख्तियारी की मरने और जीने की जंग फकत असद खरल और डॉक्टर आसम और अयान अली और निसार मोराई और मंजूर काका पे क्यों और अनवर मजीद पे क्यों है? सूबाई खुद मुख्तियारी के लिए तो दुबई में इजलास करें कि भाई थर के लिए वफाक क्या कर रहा है, सूबा क्या कर रहा है, शिकारपुर और जेकबाबाद के लिए। साहब इसमें अयान अली का तो कहीं जिक्र नहीं है इस तमाम मामले में, आपने जिक्र तो कर दिया। अयान अली को तो छोड़ें आप, नहीं उसको छोड़ें आप, बार बार अयान अली को बीच में आप ले आते हैं। आप एहतजाज बुलंद कर रहे हैं, अयान अली को छोड़ रहे हैं, आसम और निसार मोराई पर तो कोई जिक्र ही नहीं है उसका। अच्छा पलीजो साहब ये बताए ना, पलीजो साहब ये बताएं कि आप कह रहे हैं कि रेंजर्स 1992 से यहाँ पे हैं, मगर उन ये जो खसूसी अख्तियारात दिए गए हैं ये तो अभी 2 साल पहले ही कानून के तहत दिए गए थे, और वैसे भी अब 90 दिन की तहवील के अख्तियार भी खत्म हो गया 1 महीना पहले। तो कानून और आइन को बाला ताक रख के सिर्फ आपकी उस मंतक की बुनियाद पर पूरे सिंध में रेंजर्स को कार्रवाई का अख्तियार दे दिया जाए? मुझे एक बात सिर्फ ये मंतक की आप बताएं कि पाकिस्तान में जो 154 की सीआरपीसी की एफआईआर दर्ज होती है और उसमें अगर जुर्म होता है फैसलाबाद में, तो क्या कातिल को पकड़ने का अख्तियार होता है कि कातिल फिर फैसलाबाद लौट के फिर नहीं? तो आप, आपकी पुलिस क्या कर रही है, आप पुलिस की कारकर्दगी के हवाले से क्यों नहीं बात करते? पहले मेरी इस बात का तो बताए ना, पूरे मुल्क को रेंजर्स के हवाले कर दें। अलीजो साहब, अलीजो साहब, पूरे मुल्क को रेंजर्स के हवाले कर दें।
बिल्कुल, अगर जरूरत पड़े तो आपने ऑपरेशन वजीरस्तान में नहीं किया तो, अगर सिंध में असद खरल पकड़ा जा रहा है तो मेरे ख्याल में अगर वो दादू में पकड़ा जाना चाहिए या कराची में पकड़ा जाए। मतलब कोई आईन और कानून का इसमें कोई जरूरत नहीं है, बस जुबानी कलामी। मेरा आपसे सवाल है कि आईन और कानून का मामला सिंध के किसी किसान और मजदूर की गिरफ्तारी पे क्यों, असद खरल और डॉक्टर आसम पे आईन बेचारा क्यों तकलीफ, आईन की रोह से फरियाल तालपुर आईन की कौन सी शिक के रोह से सिंध में अख्तियार इस्तेमाल कर रही है, कौन से आईनी शिक के हैसियत से दुबई में फैसले हो रहे हैं, इसका जवाब लेते हैं। खैर साहब, ये कौन से आईन और कानून के तहत खरल और डॉक्टर आसम और दूसरे मामलात पे आप लोगों को सूबाई खुद मुख्तारी खतरे में पड़ जाती है, इसका आप जवाब देना चाहेंगे खैर साहब? देखिए मेरी बात सुने, एक तो मेरे भाई पली जो साहब हैं थोड़ा सा देर से आए, शायद उन्होंने मेरी बात का वो समझी नहीं जो मैं कहना चाहती थी कि यहाँ पर इशू ये नहीं है, एतराज़ ये नहीं है कि रेंजर्स अगर क्रिमिनल कहीं पर हो कराची से बाहर तो वहां पर कार्रवाई ना करें। क्रिमिनल कार्रवाई करने के बाद पता चलेगा ना, कॉन्स्टिट्यूशन में मेरी बात से पहले कैसे पता चलेगा कोई क्रिमिनल है या नहीं है? देखिए मेरी बात तो सुन लेना, कॉन्स्टिट्यूशन में जब वाजे है कि तमाम इदारे अपनी हदूद में रहकर काम करेंगे। हम ये चाहते थे कि अगर रेंजर्स कहीं पर समझती थी कि क्रिमिनल कराची से कोई कराची से नहीं, मेरी बात तो सुन लेना कि क्रिमिनल अगर कहीं पर लाड़काना में भाग छुपा हुआ है या कहीं और पनाह ली है तो वो उसके बावजूद भी है कि वहां पर जो इदारा काम कर रहा है तो उसकी हदों को तो क्रॉस ना कार्रवाई पूरी करना उसको आगाह कर सकते हैं। हम ये नहीं कह रहे, हम ये नहीं कह रहे। और दूसरी बात किसान और मजदूर की जो इन्होंने की, तो आज देखिए किसान और मजदूर पर, किसान और मजदूर पर कभी रेंजर्स ने इस तरह जाकर नहीं किया, कोई रेड नहीं किया। मैं एक चीज वाजे करूंगा, जो जो इन्होंने कहा कि हर साल सिंध हुकूमत ही एक्सटेंशन देती है, इसमें कोई शक की बात नहीं, जिम्मेदारी चुके उनकी है। अब वो बात वही है कि दूध भी दे रहे हैं और उसमें मेंगने भी डालकर दे रहे हैं, ये समझने से कासिर हैं। आगे आ जाते हैं, जो इन्होंने बात की, इनको एतराज क्या है? सिंध हुकूमत खुलकर कह रही है कि जनाब आपने कोई ऑपरेशन करना हो हमें जरूर बताएं, आपने किसी को गिरफ्तार करना हो हमें जरूर बताएं। बिल्कुल मानने की बात है, पहले बड़े शाह साहब जो हैं वो कैप्टन थे, अब जो है वो नए जो मतलब बड़े अजम के साथ, बड़े वो जोश और जज्बे के साथ शाह साहब आए हैं। सुन लीजिए, अब आप सुन लीजिए प्लीज, मैंने आपको बहुत तसल्ली से सुना है। सो जो चीज है आपको इतराज किस बात पर है? जी जी बता रहे, वही बात सुन ले, वो भी बता देते हैं आपको। जो चीज है उसमें क्या है कि जनाब ये अब कैप्टन भी वही है, लेकिन क्या ट्रस्ट है कैप्टन का? मीटिंग के दौरान यह कहा गया, इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स ये है कि जिसको डिस्कस किया गया उसको दौड़ा दिया गया, वो फ्लाईओवर हो गया, पाकिस्तान से बाहर चला गया। उसके बाद फिर इदारों ने इस बात का फैसला किया कि हमें जहां भी ऑपरेशन करना है उसको किसी तरीके से लेकर जाएंगे और ऑपरेशन करेंगे। खुफिया, खुफिया डेफिनेटली, वरना क्या होगा? आप कोई ऑपरेशन कर ही नहीं सकते, आप किसी को गिरफ्तार कर ही नहीं सकते, क्या यह मुमकिन है? क्योंकि जब आप पकड़ने के लिए जाते हैं तो हमारे ऊपर कसूर है सबका, एमक्यूएम सबसे बुरी है, एमक्यूएम के कायद अच्छे नहीं है दुनिया के कागजों में, हकीकत और है। अब उस पर क्या है, हमने कभी किसी को पत्थर मारा? कोई पकड़ने आए पकड़ कर ले जाते हैं जहां से मर्जी और उसके बाद डब्बे में डालकर भेज देते हैं, ये तो हुआ हमारे साथ। आज जब पकड़ने के लिए जाते हैं तो उन लोगों को जो पकड़ने के लिए गए हैं ले जाकर कहां बंद कर दिया जाता है? थाने में। उसके बाद एक पावर शो की जाती है, आप पहले अपना ट्रस्ट बिल्ड करें इदारों के साथ, फिर इदारे आपको अपने साथ लेकर चलेंगे, इसमें कोई शक की बात नहीं है। जिस दिन हमारी पुलिस, आखिरी जुमला, हमारी पुलिस इस काबिल हो गई उस दिन किसी और इदारे की जरूरत नहीं होगी। पलीजो साहब, आपकी तरफ आना चाहूंगा, आपके ख्याल में अगर रेंजर्स को तमाम पत्थर नहीं मारा लेकिन बोरियों में बंद लाशें जरूर रस्तों पर पिकवाई थी? कानून के मुताबिक सबको करें, कानून सबके लिए बराबर है, आपकी अपनी को कुप्पी का कानून नहीं है। नहीं नहीं नहीं, एक सेकंड, किसी किसी पे जाती हमले नहीं, बिल्कुल बराबर है। नहीं नहीं, किसी पे जाती हमले नहीं, उन्होंने पूछा। मैं पलीजो साहब, मुझे ये बताएं कि अगर हम इसी तरह पुलिस के अलावा और दूसरे सिविल अदालत